ਠੰਡ ਪਕੜ ਕੇ ਤੇ ਬੈਠਾ ਠੀਕ ਆ ਘਬਰਾ ਰਿਹਾ हालांकि 1612 ये मेरी ट्रिप रीडिंग है जी मैं नाराज तो वापस से इतने लेकर आए आप दोबारा एक नहीं उम्मीद कितनी चली है भला 4.5 लाख पढ़ा लिखा कितना 16,000 चली है ना कि 1612 चली है ट्रिप रीडिंग पर दोनों जीरो की जो मैं नाराज होया थी ना नाराज तो वापस लाहौर वापस आप इतने निकल आए और रीडिंग हालांकि 4.5 लाख मैं भी यही सोचने 3 साल हो गए मैंने चलाने के फ्लाइट पर आई सी भैन ही ये सोलह गाड़ी चली इतने ने वेख सारे होली नंबर नहीं लवाया कि आप ही फ्लाइट पर रख के चला नंबर लग गया है पैसे ज्यादा लगते हैं साडे कोई पाई लेना ही चाहिए ना पैसे डिमांड गड्डी ले आ जाती है लगे चलान हो रही है कितने रोक लेने बंदर पॉइंट आ गया ना बंदर पॉइंट ये बंदर पॉइंट आगे भी आएंगे उमर आगे भी आएंगे मनाल के पास छठे वाला बैठा है इधर बंदर पॉइंट आएंगे मनाल में टोपी शोपी ना रखना टोपी नीचे रख देंगे बंदर पॉइंट अगे आएगा नक्शा सही जा रही है कुम्भ हो जाए अभी मनाल ऊपर है सामने देखा सीन चेक कर साडी गल इत्थे खत्म नहीं हो सकती आगे बना